رحم الله من قرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس على صفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته فوتدى بالصخور ميدان عرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير والسراج المنير حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثانية الشر الإمام المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه أما بعد فقد قال المعصوم عليه السلام في زيارته وأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى ایک سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید پڑھ کے مرحوم سید اشتقاق حسین ابن سید مہدی حسن کی ہوئی تو اس سال فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کرم یوم لوج کرم کن مہمان کفار مہمان بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد بسم الله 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 الرحمن الرحیم زیارت میں ہم یہ اللہ سے دعا مانگتے ہیں, اللہ سے سوال کرتے ہیں, اللہ سے فریاد کرتے ہیں, اللہ سے مناجات کرتے ہیں کہ اے اللہ اسأل اللہ الذی, میں اس اللہ سے مانگ رہا ہوں, دعا کر رہا ہوں, اکرمنی بمعرفت کو, اے اللہ مجھے اہل بیت کی معرفت کے ذریعے سے عزت عطا فرما دے, کرامت اور بزرگی عطا کر دے. وہ معرفت اولیائے, اور اے اللہ مجھے اولیاء اہل بیت سے, اولیاء اہل بیت کی محبت عطا کر کے, ان کی معرفت عطا کر کے عزت و شرف عطا کر دے. ہم آج کی مجلس میں ہم اہل بیت علیہ السلام کی کیسے معرفت حاصل کریں, کیسے ہم ان کو پہچانیں. دیکھیے آج اس معرفت کی اہمیت بہت زیادہ, انسان کی ویلیو اسی کے معرفت پہ ہے. اسی لیے امام باقر علیہ السلام نے ایک جملہ فرمایا, اے رفو منازل الشیعہ, ہمارے شیعوں کا رتبہ جاننا ہو, ہمارے شیعوں کا مرتبہ جاننا چاہتے ہو, ہمارے شیعوں کی قدر و قیمت جاننا چاہتے ہو, اے رفو منازل الشیعہ على قدر روایتہم و درایتہم, تو دیکھو کہ وہ ہماری حدیثوں کو کتنا سمجھتے ہیں, کتنا جانتے ہیں. تو اب ہم اگر
अपनी वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं, अपनी कदर व कीमत बढ़ाना चाहते हैं, तो हमें हमारे अपनी मारिफत में अहले बैत के सिलसिले में इजाफा करना हो। ये अहले बैत की मारिफत कैसे इजाफा होगी इसके बारे में तीन मरहला अगर हम अहले बैत को पहचानते हैं, अहले बैत की जिंदगी का जानते हैं, तो खुद ब खुद हमारी मारिफत में इजाफा हो। पहली चीज वो कि हमें यकीन करना है, हमें जानना है, हमें अकीदा रखना है, और हदीसों को पढ़ के, कुरान की तफसीरों को पढ़ के ये समझना और जानना है कि अहले बैत के पास जो इल्म है उस इल्म में दुनिया के किसी इल्म में गलती हो सकती है, लेकिन अहले बैत अलैहिस्सलाम के पास जो इल्म है उसमें गलती नहीं हो सकती। और इसकी जमानत कौन चीज देगी कि उनके इल्म में कोई गलती नहीं देगी होगी? कहते उसके जमानत जो है आप इस आयत तफ़सीर से निकाल सकते हैं, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अन्तुम रिज़्ज़ा अहलिल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा। ऐ अहले बैत, हमने आपको पाक व पाकीज़ा बनाया, तो यकीनी बात है गलती करना जो है पाकीज़गी के खिलाफ है। तो अल्लाह कह रहा है हमने आपको पाकीज़ा बनाया, इसका मतलब यह है कि वो कभी अपने इल्म में गलती नहीं करेंगे। मैं एक दो मिसाल लाता हूँ इसके बारे में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने सवाल किया, ए अल्लाह के रसूल, आप, मैं फकीर हूं, मुझे मेरी कोई मदद कीजिए, मुझे कुछ अता कीजिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला इरशाद फरमाया, आप अल्लाह के रसूल की खसूसियत थी, उनकी सीरत तैयबा में, पाक सीरत में यह जुमला पाया जाता है कि अल्लाह के रसूल ने कहा, अच्छा तुम बैठो यहाँ पर, फिलहाल मेरे पास कुछ नहीं है, अगर कुछ आएगा तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा, तुम यहाँ मेरे पास बैठो। ठीक है, वो अल्लाह के रसूल के पास मस्जिद में बैठ गया। थोड़ी देर गुजरी थी कि एक आदमी 300 दिरहम लेकर एक थैली में आया और उसे आकर सलाम किया, और जवाब रसूलुल्लाह ने उसके सलाम को जवाब दिया, और जवाब देने के बाद उसने कहा, ए अल्लाह के रसूल, ये 300 दिरहम है, आपको मैं देता हूँ, आप जिसको चाहें जिस तरह खर्च करना चाहें कर लीजिए। ये दिया और रवाना हो गया। अल्लाह के रसूल ने वो थैली उठाई और जो जिसको बिठा कर रखा था उसको दिया और ये कह के दिया, ये 300 दीनार ले लो। आने वाले ने क्या कहा था, 300 दिरहम ले लो, दिरहम का मतलब तो चांदी का सिक्के। रसूलुल्लाह ने थैली उठाई, उसको दिया और फरमाया, ये 300 दीनार ले लो। अब चूंकि सोना और चांदी का बहुत ज्यादा फर्क होता था, अब उसने अपने कानों से सुना था कि सामने आदमी, जिस आदमी ने लाकर दिया है वो 300 दिरहम है, और रसूलुल्लाह उसी थैली को उठाकर दे रहे हैं इसको और कह रहे हैं 300 दीनार है। उससे कहा, लग रसूल, गलतफहमी ना हो, उसने जो कहा है वो 300 दीनार, 300 दिरहम है, और आप जो कह रहे हैं वो 300 दीनार कह रहे हैं, उससे चांदी कहा था, आप सोना कह रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा कि मैं कह रहा हूं 300 दीनार तुम ले लो और तुम कह रहे हो 300 दिरहम, ये कैसी बात है, ये कैसी बेतुकी की बात है, मैं कह रहा हूं 300 दीनार ले लो, तुम कह रहे हो 300 दिरहम। उसने कहा, अल्लाह के रसूल ठहरिए, मैं सच्चा आदमी हूं, मैं कोई झूठ नहीं बोला, मैंने कोई गलत अपने कानों से सुना था, मैं उस आदमी को ले आता हूं जिसने आपको ये थैली दी थी। वो गया, शायद दूर नहीं गया था, उसको लेकर आया। उससे कहा कि तुमने रसूल अल्लाह को क्या दिया था? उसने कहा मैंने 300 दिरहम दिया था। कहा ठीक है, आप चले जाइए। रसूल अल्लाह ने कहा वो थैली खोलो, रसूल अल्लाह ने कहा वो थैली खोलो, थैली खोला और कहा जमीन पर उसको उलट दो। जब उसने इस थैली को उलट दिया, अब क्या देखता है, वो 300 सोने के सिक्के। उसने कहा रसूल, ये तो बड़ी हैरानी की बात है, उसने 300 दिरहम दिया और आपने कहा 300 दीनार है, और ये थैली से 300 दीनार निकलता है। अल्लाह के रसूल ने अजब जुमला फरमाया। आप देखिए, इसको कहते हैं इल्म रसूल में कभी गलती नहीं हो सकती है। पलट के फरमाया अल्लाह के रसूल ने कि ऐ शख्स, तेरे पास इतनी मारिफत नहीं है कि जिसको खुदा सादिक कह दे
उसकी सदाकत पर तुझे शक हो रहा है। अगर मैं ये कह दूं जबान से कि पूरी दुनिया सोने की है, तो जिस खुदा ने मुझे सादिक बनाया है वो पूरी दुनिया को सोने का बना देगा। ये है क्या इल्म पैगंबर में, इल्म अहले बैत में कभी गलती नहीं हो सकती। अच्छा, अगर ये आप जान जाएंगे तो क्या फायदा होगा? इसका ये फायदा होगा कि हमें कोई भी हदीस जब मिलेगी तो हमें दिल से लगाने में, अपने वजूद में जगह देने में कोई तकलीफ नहीं होगी। क्यों? हमें जैसे ही पता चलेगा कि अहले बैत ने कहा है तो अहले बैत कोई ऐसी गलत बात कह नहीं सकते। इसका मतलब जैसे ही वो हम ये जान जाएंगे, अपने दिल में जगह देंगे, उसका मतलब होगा कि हमने उनकी सीरत के इस पहलू को अपने वजूद में जगह दी है। और यकीन जान लीजिए, जैसे ही जगह देंगे हमारे वजूद में उसका जो है क्या होगा, असर होगा। तो एक चीज हमें ये जानना है। मैंने एक वाकया बताया, इस तरह का बहुत सारा वाकया आज आपने ये सुना है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शबे ईद अपनी मादरे ग्रामी से कहा, फरमाया कि मादरे ग्रामी कल ईद है और हर बच्चे नया कपड़े पहनेंगे, हमारे कपड़े कहाँ हैं? बीवी ने फरमाया तुम्हारे कपड़े दर्जी के वहां हैं। अब आप तारीख पढ़िए, जब तारीख का मुताला करेंगी, तारीख पढ़ेंगे तो क्या होगा, आपको ये पता चलेगा दो ही सूरत होगी, या तो बीबी को पता था कि उनका, उनके बच्चों का कपड़ा अल्लाह ने काजी ने जन्नत को सिलने के लिए दिया है, आमादा करने के लिए दिया है, या तो आप ये कह दीजिए कि बीबी के लफ्ज मुबारक से, दहन मुबारक से जो जुमला निकलता है, बीबी को अल्लाह ने सिद्दीका बनाया है, तो सिद्दीका बनाने का तकाजा ये है कि जबान से जो निकले उसको सच और हकीकत के सांचे में ढाल दे। जो कह रहे हैं इल्म अहले बैत खता नहीं होती, उसमें कोई गलती नहीं होती। अगर आप जान जाएंगे तो आपकी मारिफत में इजाफा हो। ठीक है, एक ये चीज। दूसरी चीज जो है आना चाहता हूं, एक ये है फेले मासूम। फेले मासूम यानी क्या? जो काम करते थे वो कभी उसमें गलती का इम्कान नहीं पाया, उसमें कोई खता नहीं हो सकती। जो करेंगे वो हकीकत और सच्चाई होगी, उसमें किसी तरह का शक व शुबा नहीं किया जा सकता। आज वो लोग मुकसर हैं, वो अहले बैत की शान को नहीं जानते, जो लोग ये कहते हैं कि माज़ल्ला मौला को सियासत नहीं आती थी, मौला को चाहिए था कि थोड़ा मौका देते, ये जंगे जमल पेश ना आती, थोड़ा मौका खवारिज को देते तो जंगे नहरवान पेश नहीं आती, थोड़ा मौका अमीर शाम को देते तो सिफीन पेश नहीं आती। उनको मौला की इमामत और मौला की इमामत और मौला के मर्तबे का इल्म नहीं है, वो उनकी शान को नहीं पहचानते। इसलिए मौला का काम ये नहीं है कि मुल्कों को फतह करे, मुल्कों का फतह करना इमामत का काम नहीं है। जमीन किसी की हथिया लेना, एक मुल्क पे चढ़ाई कर देना, उसको तहस नहस कर देना, यह इमामत का काम नहीं है। इमामत का काम है इंसानों के दिलों को फतह कर लेना। और ये कैसे हो सकता था? जो इमाम ने तरीका अपनाया, अदालत, इंसाफ, इंसाफ, इंसाफ। आज जिस इंसाफ की तलाश सारी दुनिया में है, उसी इंसाफ के आज भी लोग कहते हैं कि आज एक ईसाई को कहना पड़ा कि अली को शहीद इस बिना पर किया गया कि वो अदालत की आवाज थे। उनके जैसी अदालत ना दुनिया में अब तक हुई है और ना ही होगी। उन्होंने एक ऐसी हुकूमत कायम की जो अदालत पे थी। इसीलिए इमाम अलैहिस्सलाम खुद नहजुल बलागा में एक जुमला फरमाते हैं, नहजुल बलागा में बड़ा अजीब जुमला फरमाते हैं खुदा की कसम, मैंने ये हुकूमत इसलिए नहीं ली कि मुझे खजाना चाहिए, दौलत चाहिए, जमीन चाहिए, जागीर चाहिए, नहीं, मैंने तो ये हुकूमत इसलिए ली है ताकि एक मजलूम को उसका हक दिला सके, एक जाबिर और जालिम को उसके जुल्म का मजा चखा, उसको सजा दे सकूं।
तो आप ये जान लीजिए। अब जो लोग कह रहे हैं मौला को चाहिए था कि वो थोड़ा सा इस तरह जो है सियासत से काम लेते, ये गलत बात है, ये सही नहीं है बिल्कुल। इसी तरह ये कह रहे हैं कि मौला को कूफा जानते थे और लोगों ने नसीहत की थी, इमाम को कूफा नहीं जाना चाहिए था, कूफी तो हमेशा इस तरह के थे कि वो लोग दगाबाज थे। तो उसने इमाम हुसैन को नहीं पहचाना, इसलिए कि इमाम हुसैन का हदफ कूफे की हुकूमत नहीं थी। इमाम की हुकूमत हुज्जत, इमाम का मकसद हुज्जत तमाम करना था। कल के अल्लाह के सामने कूफी ना कह सके कि हम तो बुला रहे थे, हम तो हिदायत चाह रहे थे, लेकिन अगर इमाम आए होते तो हम मदद करते थे, हम दीन खुदा पे चलते थे, हम इस्लाम पर चलते थे, हम कुरान पे चलते थे, ये ना कह सके। इसलिए इमाम गए, इमाम को पता था कि ये इन्होंने हमारे बाबा के साथ दगा किया, हमारे भाई के साथ दगा किया, हुसैन से बढ़कर कौन जानता था। उसके बावजूद इमाम गए, बहुत सीधा सा जवाब है। क्यों गए? जवाब है इसलिए गए कि इमाम तवल्ला और तबर्रा के दरमियान एक दीवार खड़ी करना चाहते। इमाम अपनी शहादत से लोगों के दरमियान ये बताना चाहते थे कमाल का साहिब कमाल कुछ और लोग हैं और साहिब रजाइल कुछ और लोग। और अल्फाज बदल के कह सकता हूं कि इमाम अपनी कुर्बानी से बताना चाहते थे कि हम अहले बैत वो हैं जो दीन के बचाने वाले, वही खुदा को बचाने वाले, और जो नकाब पहनकर अब तक मौजूद थे, इस्लाम का परचम और अपने इस्लाम का लिबास ओढ़े थे, उनके चेहरे से ये लिबास उतार देना था और बताना था कि ये लोग सिर्फ और दुनिया परस्त हैं और फसाद पैदा करने वाले, गुनाह करने वाले ये लोग हैं। और इमाम ने ये काम किया। आप कभी सोचिए, जो जंग लड़ना चाहता हो उसको मैदान में नहीं आना है, जो जंग लड़ना चाहता है उसको बच्चों को साथ में नहीं ले जाना है, जो जंग लड़ना चाहता है उसको फौज इकट्ठा करनी है, फौज को भगाना नहीं है, लोगों को अपने से दूर नहीं करना है। और इमाम सब ये काम कर रहे हैं। मक्के से जब बाहर निकले हैं तो हमारे पास तारीखी जुमला मौजूद है, तारीखी जुमला मौजूद है कि इमाम अलैहिस्सलाम जब मक्के से निकले तो लाखों लोग इमाम के साथ बाहर आए, लेकिन इमाम ने मक्के से बाहर निकल कर ही एक खुतबा दिया। उसमें एक अजब जुमला फरमाया, कहा तुम लोग शायद इसलिए हमारे साथ आ रहे हो कि अब तक जिस जंग में अहले बैत शरीक हुए हैं कभी उसमें नाकामी नहीं हुई है, कभी उसमें हार नहीं हुई है, और तुम माल गनीमत की लालच में अगर आ रहे हो तो पहले से बता देना चाहता हूँ ये जंग का तरीका बिल्कुल और, यहाँ कुर्बानियां देनी होगी, यहाँ जान देना होगी, ताकि आने वाली जिंदगी कयामत तक के इंसानों के जज्बात को उभारा जा सके, आमादा किया जा सके और कहा जा सके हुसैन अच्छाइयों के परचमदार थे और यजीद बुराइयों का परचमदार थे, इधर तवल्ला वाले थे उधर तबर्रा वाले थे, ये बात वाज़ह करने के लिए। और ये चीज इमाम ने अपनी शहादत से लोगों के दरमियान साबित कर दी, ये नहीं साबित नहीं कर दिया, इमाम ने अपनी इस कुर्बानी से साबित कर दिया कि वो जिनकी मोहब्बत का अल्लाह ने मुतालबा किया वो ये लोग हैं, और जिनसे बरात का हुक्म दिया है वो लोग हैं। ये इमाम ने कहा। इमाम का मकसद ही ये नहीं था कि इमाम आते और मसलन कुफे को फतह करते, फिर दूसरे शहर को फतह करते और एक बड़ी हुकूमत बना लेते और आराम से, ये इमाम का मकसद नहीं। इमाम का मकसद ये है कि लोगों के अंदर, लोगों के दिलों में कैसे जज्बा पैदा कर दिया जाए क़यामत तक, जो उस जज्बे कहते हैं तो हमेशा खुदा की तरफ दौड़ते रहे, क्या मारिफत है उसे। इसीलिए फेल मासूम भी उसमें कोई खता और गलती का इम्कान नहीं है। आप जान लीजिए, यकीन कर लीजिए कि जिस तरह इल्म इमाम में कोई गलती का इम्कान नहीं है, जिस तरह इल्म अहले बैत में कोई गलती का इम्कान नहीं है, उसी तरह फेल मासूम में भी कोई गलती का इम्कान नहीं, इमाम के मिशन में भी कोई गलती का इम्कान नहीं। ठीक है, और एक बात इसी जगह से और जोड़ देना चाहता हूँ, तीसरी चीज जो इस मरहले में मैं कहना चाहता हूँ वो जान लीजिए कि इमाम की मोहब्बत वो भी
अपने चाहने वालों से लाजवाल है। लाजवाल का मतलब क्या है? आप यकीन जान लीजिए इमाम की मोहब्बत आपके लिए, मेरे लिए और तमाम मोमिनीन के लिए उनके माँ बाप से ज्यादा है। ऐसी मोहब्बत, ऐसा इश्क। आप देखिए एक जुमला तारीखी है, एक कूफे में या मदीने में, ज़ाहिर कूफे का ये वाकया है, इमाम का एक शिया कूफे में मरीज हो गया, कई दिन तक बाहर नहीं निकला, बुखार और दर्द में मुबतला है। जुमा का दिन आया, बीमार था, उसके बावजूद उसने सोचा जाके जुमा पढ़ लूं, इतने दो दिन से चार दिन से बाहर निकला नहीं हूं, इमाम से कहूंगा दुआ करे। आया हुआ नमाज जुमा, इमाम खुतबा दे रहे थे और ये बेचारा दर्द से उसी पहलू बदल रहा था। जब नमाज खत्म हुई इमाम ने उसको बुलाया और फरमाया मैंने तुम्हारी तबीयत कुछ ठीक नहीं देखी है, तुम नमाज के दरमियान बड़े बेचारे। उससे कहा मौला एक हफ्ते से बुखार में और दर्द में मुबतला हूँ, शायद आपको खबर नहीं हुई। इमाम ने बड़ा अजब जुमला कहा, खुदा की कसम रुए जमीन पर हमारा कोई शिया बीमार होता है, दर्द उसको होता है, तड़प हम महसूस करते हैं, दुआ वो करता है आमीन हम कहते हैं, वो खामोश रहता है तो हम उसके हक में दुआ करते हैं। तुम हरगिज ये नहीं सोचना कि हम अपने शियों से मोहब्बत करने में किसी किस्म की या उनकी खबरगिरी करने में किसी तरह की कमी करते हैं, ये नहीं हो सकता है। इसीलिए आप जान लीजिए मोहब्बत इमाम भी एक ऐसी चीज है जो सारी दुनिया से अलग अपने चाहने वालों, अपने शियों की, अपने पैरोकारों की इमाम रखता है। हत्ता इमाम ने फरमाया, आज इमाम ज़माना इस्लाम का है, कि नहीं हो सकता कि हम तुमसे गाफिल रहें, ये हो सकता है कि तुम गाफिल रहो, लेकिन ये नहीं हो सकता कि हम तुमसे गाफिल, हम हमेशा तुम्हारी याद में मसरूफ रहते। आप देखो कितना अइमा अपने चाहने वालों को, रसूलल्लाह अपने चाहने वालों को दोस्त रखते थे कि किसी किस्म की उनके साथ नाइंसाफी को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करते और वो इस चीज को अपनी एहानत समझते थे। आज आप देखिए ये रवायत का जुमला है कि रसूलल्लाह मस्जिद में बैठे हुए हैं, नमाज से जमात नमाज का वक्त करीब आ रहा, अब ये नमाज का वक्त करीब आ रहा है और अल्लाह का रसूल सब लग गई, लोग आकर बैठ गए और इतने में एक आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ और उसने बड़ा अजब काम किया। वो अब देख रहा है कि मस्जिद तो भर गई है, कहीं जगह है जमात में बैठने की, तो देखा दूर से एक जगह, एक नजर आई उसको कि एक जगह दिखाई दी उसने, तो वहां चलता चलता वो वहां पर आया और उस जगह पे खड़ा हो गया और जब बैठने लगा तो देखा एक फकीर जो है जिसके कपड़े बोसीदा हैं और गंदे हैं वो बैठा हुआ। अब ये बैठा तो वहां पर लेकिन उसने अपना कपड़ा समेट लिया, जब कपड़ा समेट लिया तो अल्लाह के रसूल को ये बहुत नागवार गुजरा। अल्लाह के रसूल ने उसको मुखातब किया, फरमाया क्या बात है, तुमने अपने कपड़े को क्यों समेट लिया, क्या तुम्हें डर लगा कि तुम्हारी दौलत कहीं उस फकीर तक ना पहुंच जाए, इसलिए तुमने उसके अपने कपड़े को समेट लिया, या ये खौफ महसूस हुआ कि उसकी फकीरी तुम्हें आकर न लग जाए इसलिए तुमने अपने कपड़े को समेट लिया, जमा कर लिया। तो उससे कहा अल्लाह के रसूल ना ही, मैंने इसलिए कपड़े को अपने जमा किया समेटा है कि मेरी दौलत उसको चली जाएगी, और ना ही इसलिए किया है कि उसकी गंदगी मेरे कपड़े को लग जाए, और जब फिर क्यों ये काम किया कि तुमने अपने कपड़े को समेटा। तो पलट के अल्लाह के रसूल ने एक अजीब बात कही, कहा अल्लाह के रसूल ने जब ये पूछा कि तुमने फिर ये काम क्यों किया, उसने कहा अल्लाह के रसूल मेरे वजूद में एक शैतान है, जिस शैतान ने इस वक्त मुझे बहुत धोखा दे दिया, गुरूर में मुबतला, ऐ अल्लाह के रसूल मैं अपने इस काम पे शर्मिंदा हूँ, अपने इस जो फकीर भाई के साथ मैंने किया मैं शर्मिंदा हूँ, लेकिन ये शैतानी वसवसे ने मुझे से कराया, मेरा ईमान नहीं इस बात के ऊपर।
फिर उसने कहा अल्लाह के रसूल मैं इसकी भरपाई करना चाहता हूँ ताकि मेरे अंदर से ये चीज खत्म हो जाए, शैतान मुझे धोखा ना दे, मैं अपनी आधी दौलत इसको दे देता किसी काम की बिना। आप देखें कितना ईमान था और कैसे अल्लाह का रसूल इस बात से नाराज हो गया कि एक आदमी मेरे उम्मत का, मेरी उम्मत का मानने वाला, जिसको मैं दोस्त रखता हूं, उसके साथ ये सलूक कर। अब अल्लाह के रसूल ने उस फकीर से पूछा, तुम तैयार हो, आमादा हो इसकी आधी दौलत लेने के लिए? तो उससे कहा नहीं नहीं अल्लाह के रसूल, मैं इसकी दौलत नहीं लूंगा। तो अल्लाह के रसूल फरमाए, तुम क्यों नाज कर रहे हो भाई, तुम क्यों इतरा रहे हो? अब वो देने के लिए तैयार है, उसने कह दिया कि ये गलती मेरी है, मुझे शैतान ने धोखा दिया है, मुझे शैतान ने बहका दिया है, तो अब तुम क्यों नाज कर रहे हो? अजब जुमला उसे फरमाया कि अल्लाह के रसूल, मैं इसलिए कबूल नहीं करना चाहता हूँ, जिस तरह इसको शैतान ने गुरूर में मुबतला कर दिया, कहीं ये दौलत मेरे पास आकर मुझे गुरूर में मुबतला ना कर दे, इसलिए मुझे नहीं चाहिए इसकी दौलत। आप देखो ये एक छोटा सा वाकया था, लेकिन अल्लाह का रसूल तड़प उठा, बर्दाश्त नहीं कर सका। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ही ये है कि जब हम अल्लाह से कह रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, अस्सलुल्लाह अल्लज़ी अकरमनी बिमारिफतिकुम, ऐ अल्लाह मैं तुझसे मुनाजात कर रहा हूँ, तुझसे सवाल कर रहा हूँ, तुझसे भीख मांग रहा हूँ कि तू मुझे अहले बैत की मोहब्बत से इज्जत अता कर दे, तो उस मारिफत का मेयार क्या होना चाहिए? इससे आपको पता चलता है कि अल्लाह के रसूल का इल्म, अहले बैत अलैहिस्सलाम का इल्म, उनका काम, उनकी मोहब्बत सब अनोखी है। जब कोई इंसान इन तीनों मरहलों को जान जाएगा तो आप यकीन जाने अब नमाज पढ़ेगा तो उसकी मारिफत वाली नमाज होगी, अब अगर कोई काम करेगा तो उसकी काम भी, जो उसकी इबादत भी मारिफत के साथ होगी। ये हमारे अम्मा चाहते थे। एक बात यही और कि जब आपको मारिफत अता होगी, जितनी ज्यादा मारिफत होगी उतना ज्यादा मोहब्बत आपकी उनके दिल, आपके दिल में उनकी पैदा। यह है मेयार कुरान का, आओ उस अहले बैत की मोहब्बत को अपना कर, क्या कर लो, आओ जैसे ही तुम अहले बैत की मोहब्बत कमाओगे, ये मोहब्बत में इतनी ताकत होगी कि तुम्हारे नामे आमाल नेकियों से भर जाएंगे। ये बड़ा अजब जुमला है कुरान का, कुल ला असलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मुवद्दता फिल कुरबा, मैं तुमसे कोई रजा इस रसालत की उजरत तलब नहीं कर रहा हूँ, मैं तुमसे तो क्या मांग रहा हूँ, मैं यक्तरिफ हसनतन, जो इंसान एक नेकी कमा ले। अब आप सोचिए नेकी, अल्लाह का एक तरफ यहाँ शुरू करा कुल ला असलुकुम अलैहि अजरन, उसका क्या, मैं यक्तरिफ हसनतन, जो एक नेकी कमा लेगा क्या होगा? कुरान कहता है अगर तुमने उस एक नेकी को अपना लिया, नजिद लहू फिया हुस्ना, उस नेकी का तकाजा यह है कि तुम्हारे नामे आमाल में नेकियां भर जाएं, और नेकियां ही नहीं भर जाएंगी खाली, इन्नल्लाह गफूरुन शकूर, अल्लाह माफ भी करेगा और तुम्हारा शुक्रिया। अब ये आयत की आप कहें, आप कैसे कोई कह देगा कि ये अहले बैत की मोहब्बत ही है जिसके बारे में आप ये कुरान कह रहा है? मैं हदीस पढ़ देता हूँ, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, या अली हुब्बुका हसनतुन, ए अली तुम्हारी मोहब्बत एक ऐसी नेकी है जिस नेकी के एहसास है हजारों नेकियां आपके नाम आमाल में दर्ज हो। और दूसरी तरफ फरमाया, ए अली तुम्हारा बुग्स, अहले बैत का बुग्स एक ऐसी बुराई है जिसके रहते हुए कोई नेकी काम आने वाली नहीं। तो आप जान ले जैसे जैसे आपकी मारिफत में इजाफा होगा, उनकी मोहब्बत में इजाफा होगा, जब मोहब्बत में इजाफा होगा तो आपके अमाल, आपके किरदार, आपके वजूद में वो बरकतें आएंगी कि अल्लाह कहता मैं तुम्हारे गुनाहों को भी माफ करूंगा और तुम्हारे क्या करूँ, तुम्हारा शुक्रिया भी अदा करूंगा। यही वो चीज़ थी। आप देखें हुसैन की मोहब्बत हुर ने अपनाई तो हुर अलैहिस्सलाम बन गए, वहब ने अपनाई तो आप देखिए जिसने पूरी जिंदगी ईसाइत में गुजारी हो, बस 10 दिन में वो हुर और ये जो है वहब क्या से क्या बन गया। आज हम जब सलाम करते हैं तो उसमें एक सलाम ये भी है, सलाम हो उस वहब पर
जिसने हुसैन की बारगाह में कुर्बानी पेश की। अजीजाने गिरामी, मैं मौला हुसैन की रुखसती के बारे में चंद जुमले पढ़ना चाहता हूँ। एक मरहूम के इसाले सवाब की मजलिस है। आप देखिए, किसी का घर से जब बड़ा चला जाता है तो उस घर के ऊपर कैसी आफत और कैसी मुसीबत टूट पड़ती है। आप जरा सोचे, करबला में एक एक शहीद जब जाता था तो अहले बैत उसका गम मनाते थे, बाकायदा उसकी अज़ादारी करते थे, उस पर नौहा पढ़ते थे, उसकी गिरिया करते थे। और फिर जब अज़्ज़ा की बारी आई, गंज शहदा में लाशे को लाके लिटाया जाने लगा, शहजादियां मातम करती थी लेकिन दिल मुतमईन था, अभी हमारा सरपरस्त, हमारा आका, हमारा मौला बाकी है। लेकिन जब सब इस दुनिया से शहीद हो गए, इस दुनिया से रुखसत हो गए, तो इमाम ने बड़ा अजब तरीका अपनाया। मुख्तल कहता है कि इमाम खैमे के सामने अपने जुलजनाह पर बैठकर बा आवाज़ बुलंद ये आवाज देते, हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुगीसिन यगीसुना, हल मिन ज़ाबिन यसुब्बु अन अहलिल बैत, है कोई जो अहले बैत की मदद करे, है कोई जो अहले बैत का दिफा करे, है कोई जो हुसैन की आवाज पे लब्बैक कहे। मक्तल में एक जुमला है अजीजाने गिरामी, वो बड़ा जुमला दर्दनाक है कि इमाम इधर ये सदाए इस्तगासा कर रहे थे, किसी ने आकर सलाम किया। जब उस सलाम की आवाज इमाम के कानों में पहुंची तो इमाम ने मुड़कर देखा तो देखा एक आदमी खड़ा हुआ, एक शख्स खड़ा हुआ। इमाम ने जल्दी से उसकी तरफ घोड़े को मुड़ा, सुलझना को मुड़ा, फरमाया तो कौन है जो करबला में हुसैन को सलाम कर रहा है? हुसैन को करबला में अब कोई सलाम करने वाला नहीं। उसने जल्दी से अदब से हाथ जोड़ दिए, आका मैं कासिद हूँ आपकी बेटी का, मैं आपकी बेटी का खत लेकर आया हूँ मदीने से। आगे बढ़ा का मौला, मैं हज करके मदीने आया था ज़ारत करने के लिए, रसूलुल्लाह की ज़ारत से फारिग होकर बाहर निकल रहा था, एक मासूम बच्ची को देखा जो तड़प तड़प के रोती थी और कहती थी हाय कोई जो मेरी मदद करे, ये मेरा खत मेरे बाबा को पहुँचा दे, चार महीने हो गए मैंने अपने बाबा की कोई खबर मुझे नहीं मिली, मेरे भाई ने मुझसे वादा किया था कि जब हम किसी ऐसी जगह पर पहुंचेंगे जहां सुकून हासिल होगा तो हम तुम्हें लेने आएंगे, ना मेरा भाई आया ना मेरे बाबा की कोई खबर मिली, भाई कोई जो मेरा खत ये पहुंचा दे। अरबाब अज़ा हुसैन ने खत लिया, जैसे जैसे इमाम खत पढ़ते थे आंखों से आंसू जारी थे। अब जब वो देख खड़ा देखता रहा, इमाम ने एक जुमला उससे कहा, ऐ शख्स जितनी जल्दी हो सके करबला का मैदान छोड़ दे, इसलिए कि अब मैं सदाए इस्तगासा बुलंद करने जा रहा हूँ, जिसके बाद अगर किसी ने मेरी मदद न की तो जहन्नमी होगा। उसने कहा मौला मैं जाना चाहता हूँ लेकिन मैं आपकी बेटी से वादा करके आया हूँ कि मैं आपके खत का जवाब उसको ला कर दूंगा, मौला जवाब न लिखिएगा। इमाम ने यह सुना तो तारीख का जुमला है, मक्तल के जुमला है, इमाम ने हाथ पकड़ा, गंज शहीदा मिलाए, एक जवान की लाश पे खड़े होकर फरमाया, ए कासिद जाकर मेरी सुगरा से कह देना, अरे जिस भाई का तू इंतजार कर रही है वो करबला में सीने पे बर्छी खाकर हमेशा के लिए सो गया, ए मेरी नूर नजर, ए मेरी लखते जगर, अब कभी अकबर का इंतजार न करना। ये कहकर इमाम ने फिर से उसका हाथ पकड़ा, पुश्ते खेमा पर लाए, पुश्ते खेमा पे लाए, एक नन्ही सी कब्र के सामने खड़े हुए, फरमाया ए कासिद मेरी सुगरा ने लिखा है मेरा भाई अब घुटनियों चलता होगा, मेरा भाई घुटनियों चलता होगा, उसको प्यार कर लेना, अरे मेरी सुगरा से जाकर कह देना, तेरे असगर ने तीर जफा अपने गले पे खाकर हमेशा के लिए सो गया है, मैंने उसकी ये कब्र करबला में बना दी है। अरबाब अज़ा इमाम ने ये मरहला मुकम्मल कर लिया और कासिद को रुखसत कर दिया। बस तारीख एक जुमला लिखती है, मैं एक जुमला पढ़ के बात खत्म करना चाहता हूँ। हुसैन अब जब दोबारा आए, खैमे के सामने खड़े हुए, खड़े हुए आवाज दिया, हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुगीसिन यगीसुना,
अब जैसे ही आवाज बुलंद हुई, खेमों से एक बार सैदानियों के रोने की आवाज बुलंद हुई। एक बार इमाम को सैदानियों ने तबलब किया, आका ये कैसी आवाज है? बीबी ज़ैनब ने पूछा, भैया ये कैसी बात है? अब इमाम ने फरमाया, बहन ये वक्त है जो बहन और भाई के दरमियान जुदाई का वक्त है। बहन अपने भाई को खुदा हाफिज कहो। मक्तल ने जुमला लिखा है, बीबी ने बाहें फैला दी, अपने आप को इमाम के करीब लाई, इमाम को पकड़ कर के फरमाया, फरजंदे जहरा अब मैं आपको जाने न दूंगी, मैं आपको रुख्सत नहीं होने दूंगी। इमाम ने जब ये देखा, तारीख ने लिखा है, आसमान की तरफ हाथ उठाया, आवाज दिया, मेरे मालिक, मेरे मौला है अल्लाह, मेरी ज़ैनब को सब्र दे दे, मेरी ज़ैनब को सुकून अता कर दे ताकि इस मरहले को पूरा कर सके। अब बीबी ने एक बार इमाम को छोड़ा, फरमाया, जाओ ऐ फरजंदे ज़हरा, खुदा हाफिज, बस इतना ध्यान रखना, जाना तो धीरे धीरे जाना ताकि ज़ैनब थोड़ी देर और अपने भाई का दीदार। जिस मरहूम के ईसाल सवाब की मंजिल से अल्लाह उसके अमाल को कबूल फरमा, अरे महबूद उसके दर्जात को बुलंदर फरमा, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़ुहर में ताजील फरमा, हम सब को आका के हकीकी गुलामों में शुमार फरमा। एक सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह तौहीद पढ़ के मरहूम सैयद इश्तियाक हुसैन इब्ने सैयद मेहदी हसन की रूह को इसाल फरमा।